अल्लाह पाक ने बहुत सारी नेमतें दी उसमें से एक नेमत है औलाद की नेमत आप में से कितने लोग हैं जो शादी शुदाएं हाथ उठाएं और औलाद वाले कितने जिनके अल्लाह पाक ने बेटा या बेटी दी है माशा ये कितने सारे लोग बेटे हैं देखो ये जितने भी हैं यहां पर इनको अल्लाह पाक ने औलाद की नेमत दी इस वक्त दुनिया के अंदर कितने ही इंसान मुसलमान ऐसे हैं कि जो औलाद की नेमत से महरूम है वो रात दिन दुआएं करते हैं अपने इलाज करवाते हैं लेकिन उसके बाद भी अल्लाह पाक ने इस से उनको दूर रखा हुआ है अल्लाह ताला कुरान करीम फरमा रहे हैं है। है पैदा कर देता है, उ उ वो जिसे चाहता है बेटी दे, दे देता है वो अल्लाह जिसे चाहता है बेटा दे, दे, दे देता है और जिसे चाहता है दोनों दे, दे, दे देता है और जिसे चाहता है कुछ भी नहीं देता तो अल्लाह पाक ने पहले बेटी का जिक्र किया बाद में बेटे का जिक्र किया यह हबुलमैशा उनाशा वाह हबोलिमैशा उकुर पता चला बेटी की अजमत को बता रहे हैं पहले जिसका जिक्र होता है उसकी कदरों कीमत ज्यादा होती है बनस्बत बाद में जिक्र करने वाले की तो बेटी की कदरों कीमत इस्लाम के अंदर बेटे से ज्यादा है जबकि इस्लाम के आने से पहले वो अरब के मुशरकिन वो अरब के जाहिल लोग बेटी को एक बुरा समझते थे बेटी की पैदाइश को बुरा समझा करते थे और जैसे ही किसी के घर में बेटी पैदा हो जाती वो उसको जिंदा दरगोर दफन कर दिया करते थे इस्लाम के आने से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ऐसा हुआ करता था अल्लाह पाक ने उस रस्म को ख़त्म फरमाया अल्लाह पाक ने फरमाया कि ये बेटी अल्लाह की नहमत भी है रहमत भी है अल्लाह ताला की नेमत भी है रहमत भी है और बेटा अल्लाह पाक की नेमत है उसके बाद अल्लाह पाक ये फरमा रहे हैं ये बताना चाह रहे हैं अल्लाह ताला जिसे चाहे बेटियां दे अल्लाह ताला जिसे चाहे बेटे दे अल्लाह ताला जिसे चाहे दोनों दे मिसाल के तौर पर समझा रहे हैं जाओ जाकर कुरान करीम उठाकर देखो हजरत लूत सलाम के घर में सिर्फ बेटियां थी जरत लूत सलाम के घर में क्या थी सिर्फ बेटियां थी हजरत शुएब के घर में सिर्फ बेटियां थी बेटे नहीं थे हजरत लूत सलाम के घर में बेटे नहीं थे सिर्फ बेटियां थी वो नबियों के घरों में भी ऐसा हो रहा है कि सिर्फ बेटियां हैं बेटे नहीं है इसी तरह हजरत इब्राहिम के घर में सिर्फ दो बेटे थे हजरत इसको और हजरत इसमाही बेटियाँ नहीं थी इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अल्लाह ताला ने दोनों दिए बेटियां भी दी और बेटे भी दिए लेकिन तीनों बेटे बचपन में इंतकाल कर गए तीनों बेटे बचपन में इंतकाल कर गए और चार बेटियां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहीं इसी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कभी भी कहीं जाते तो इर्शाद फरमाते हैं कि जिसको अल्लाह पाक ने दो बेटियां दी हो जिसको अल्लाह पाक ने दो बेटियां दी हो और वो उनकी अच्छी तरबियत करे उनकी परवरिश करे यहां तक कि वो बालिग हो जाए तो उनकी शादी कराए तो वो और मैं कल क्यामत वाले दिन ऐसे होंगे जैसे ये दो उंगलियां वो और मैं कल क्यामत वाले दिन कैसे होंगे जैसे ये दो उंगलियां कैसे साथ साथ हैं कैसे साथ साथ हैं तो बेटियों की परवरिश पर बेटियों की परवरिश पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि वो क्यामत वाले दिन मेरे साथ साथ होगा वो क्यामत वाले दिन मेरे साथ साथ होगा और जिसके साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो उसका तो सब कुछ बन गया

तो वो और मैं कल क्यामत वाले दिन साथ साथ भी उठेंगे और वो बेटियां उसको अपने साथ जन्नत में लेकर जाएंगी तो पता चला जन्नत में ले जाने का सबब भी बेटियों की अच्छी परवरिश है इसी तरह एक और जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशाद फरमा रहे हैं कि जिसने अपनी बेटी की परवरिश के लिए दुनिया के अंदर तकलीफें उठाई होंगी परेशानी उठाई होंगी बाज मरतब ऐसा होता है इंसान मीशत के तौर पर माली एतबार से कमजोर होता है माली एतबार से कमज़ोर होता है और वो उसके घर में कोई बेटी होती है उसकी औलाद बेटियों की सूरत में होती है अब वो मुसीबतों को बर्दाश्त करता है तकलीफ़ों को बर्दाश्त करता है सब्र करता है यहाँ तक के दुनिया के अंदर अच्छी परवरिश करने की कोशिश करता है उनकी शादी करा देता है तो आप अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यही बेटी कल क्या वाले दिन इसको जहन्नुम से निजात दिलाएगी तो इस्लाम ने आकर बेटी की अजमत को बताया इस्लाम ने आकर औरत की अजमत को बताया इस्लाम ने आकर बताया कि ये अगर मां है तो मां के कदमों तले जन्नत है यही औरत अगर बेटी है बेटी की अच्छी परवरिश करोगे जन्नत में जाओगे यही अगर बीवी है तो तुम्हारे आगे ईमान की मुहाफिज है बेटी है तब भी अजमत मां है तब भी अजमत और इसी तरह बीवी है तब भी अजमत बहन है तब भी अजमत दादी बढ़ गई और ज्यादा अहमद अहमियत इसी तरह जब माँ होती है माँ की कितनी क़दर हम करते हैं माँ की हम कितनी क़दर करते हैं कितनी इज्जत करते हैं वही माँ जब दादी बनती है तो ज़्यादा करते हैं वही माँ जब दादी बनती है तो ज्यादा करते हैं नानी बनती है और ज़्यादा करते हैं ये इतना खूबसूरत दीन किसने दिया इतना खूबसूरत दीन अल्लाह पाक ने दिया अल्लाह पाक ने नाजिल फ़रमाया कि ये खूबसूरत दीन है ये इस्लाम है कि जिसके अंदर औरतों के कैसे प्यारे प्यारे हुकूक हैं, जबकि इस्लाम के अलावा इस्लाम लाने से पहले इसी औरत को जब तक ये जवान हुआ करती थी जब तक ये खूबसूरत हुआ करती थी इसको दुनियावी एतबार से जानवरों की तरह इस्तेमाल करते थे जैसे ही ये बुढ़ापे की तरफ जाती थी इसको उठाकर फेंक देते थे ये तो इस्लाम ने आकर बताया कि बेटी की परवरिश करो खूब मजे मजे हैं, बहन की परवरिश करो मज़े मजे हैं, बीवी के अपने हुकूक, माँ के अपने हुकूक, बेटी के अपने हुकूक, बहन के अपने हुकूक और इसी तरह और जो जितने रिश्ते हैं उन सब के हुकूक अल्लाह पाक ने इस्लाम के अंदर बताए दर्स कुरान दर्स हदीस इस्लाही बयान मसाइल और वज़ाइफ के लिए मुफ्ती अबू बकर अंसारी के चैनल को सब्सक्राइब करें